हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। जैसा कि भैया आप जानते हैं, आज है 5 जुलाई 2019। आज सुबह सुबह की मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी हम आपको बताते हैं कि कल दिन भर कहां कहां कितनी बरसात हुई और आने वाले टाइम में 48 घंटे में राजस्थान के किन जिलों में हाई अलर्ट जारी किया गया है तथा कहां पर कितनी बरसात हो सकती है, वो सारी जानकारी आपको हम बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो अंत तक पूरा देखना। और जो भाई हमसे जुड़ना चाहता है, कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकता है। साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना ताकि मैंने कोई भी नेक्स्ट डालू उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। और भाई वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। राजस्थान में दिन भर चला बारिश का दौर, अगले 48 घंटों में भारी बारिश की चेतावनी। जी हां भाइयों, प्रदेश में 2 दिन पहले तक दस्तक दे चुका है मानसून। गुरुवार को राजस्थान के ज्यादातर हिस्सों में पहुंच गया है। मानसून उदयपुर होते हुए हाड़ौती पहुंचा है। राजस्थान में गुरुवार को कई जिलों में बरसात हुई है। जयपुर, दौसा, भरतपुर, भीलवाड़ा, जोधपुर, कोटा समेत कई जिलों में मेघ मेहरबान रहे। दक्षिणी पश्चिमी मानसून तेजी से प्रदेश में आगे की ओर बढ़ते हुए उदयपुर से होते हुए हाड़ौती में पहुंच चुका है। वहीं गुरुवार को प्रदेश के अन्य हिस्सों को भी कवर कर लिया है। इसी के साथ मौसम विभाग ने अगले 48 घंटों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी कर दिया है। वहीं आपको बताना चाहते हैं, राजधानी जयपुर में गुरुवार को सुबह से ही तेज गर्मी और उमस के बाद शाम को आसमान में काले बादल पूरे आसमान पर छा गए। इस दौरान शहर के कई इलाकों में बरसात भी हुई है। जयपुर राजधानी में मानसून आने को लेकिन उससे पहले आई फुहारों ने मौसम सुहावना कर दिया है। शाम को आई हल्की फुहारों के बीच लोगों ने इस बरसात को एंजॉय किया। बारिश होते ही शहरवासियों को लंबे समय बाद राहत महसूस की है। पिछले 24 घंटे में बाड़मेर के कई हिस्सों में अच्छी बरसात हुई है, जबकि जैसलमेर लगभग सूखा ही रहा। पाली, जालोर, सिरोही और नागौर में भी कुछ स्थानों में बरसात हुई है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम हिस्से में अब भी कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जो मानसून को आगे खींच रहा है। अब हम आपको बताते हैं, कई जिलों में हुई है झमाझम बारिश, सड़कों पर बहा है पानी। दौसा जिला मुख्यालय पर कई दिनों से पड़ी सूखी तेज धूप व उमस भरी भीषण गर्मी के बाद गुरुवार शाम को झमाझम बरसात हुई है। बारिश का पानी सड़कों पर बह निकला। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है, लेकिन बिजली गुल होने से लोग परेशान भी नजर आए हैं। वहीं बात करते हैं भीलवाड़ा जिले में। भीलवाड़ा जिले में शाम होते होते काले बादल छा गए और मौसम खुशनुमा हो गया। जिले के शाहपुरा में शाम 7 बजे से तेज बरसात शुरू हुई और 24 घंटे में शाहपुरा में 2.25 इंच तक बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई। वहीं बात करते हैं भरतपुर जिले में। भरतपुर जिले में मानसून में पहली बारिश ने राहत दे दी है। शाम को शहर में रुक रुक कर हल्की हल्की बारिश का दौर चला। वहीं आमजन को दिन भर की उमस गर्मी से राहत मिली है। वहीं बात करते हैं नागौर में भी दिन भर तेज धूप और गर्मी से मौसम को दोपहर बाद अचानक एक बदलाव आया। आसमान पर बादल छा गए और शाम को करीब 5:30 बजे शुरू हुई बूंदाबांदी बरसात में बदल गई। महज 10 मिनट में बरसात की सड़कें तरतरा हो गई और साथ में वातावरण में भी ठंडक होने से लोगों को राहत मिली है। इस दौरान शहर के रिहायशी क्षेत्रों में मुख्य मार्गों पर पानी भर गया। गांधी चौक व सदर बाजार हुए किले की ढाल के साथ ही बीकानेर रेलवे फाटक निर्माणाधीन ओवरब्रिज के पास बारिश के कारण कीचड़ होने से लोगों को परेशानी हुई, लेकिन तेज ठंडी हवाओं ने लोगों को सुकून कराया। वहीं बात करते हैं भाइयों अलवर की। कल अलवर में भी धमाकेदार मानसून ने एंटर की। यहाँ पर लगभग 2 घंटे तक अच्छी बरसात हुई और आपको यहाँ पर पानी देखने को मिला। चारों तरफ पानी पानी हो गया। अलवर के आसपास क्षेत्र खेरतल, रसगढ़, किशनगढ़, इनमें अच्छी बरसात रिकॉर्ड दर्ज की गई है। तो भाई ये थी मौसम की लेटेस्ट जानकारी। अगले 48 घंटे में पूरे राजस्थान के अंदर हाई अलर्ट जारी किया गया है। अगले 48 घंटे में मानसून की एंट्री राजस्थान के अंदर धमाकेदार हो सकती है और यहाँ पर खतरनाक बारिश भी आपको देखने के साथ मिल सकती है। तो भाई ये थी लेटेस्ट जानकारी मौसम विभाग की। अगर आप भी अपने जिले या राज्य की मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी हमारे द्वारा पाना चाहते हो, नीचे कमेंट बॉक्स में उसमें तुरंत अपने नाम के साथ अपने राज्य जिले के नाम तुरंत कमेंट करें, ताकि हम जो हमारी नई वीडियो बनाएंगे उसमें आपके राज्य जिले की मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी आपको दे सके। इसलिए कमेंट जल्द से जल्द करें। तो भाई हम आशा करते हैं हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, फेसबुक, व्हाट्सएप सभी जगह, ताकि सभी भाइयों तक मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी पहुंचे। इसलिए भाइयों वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि मैंने कोई भी नेक्स्ट डालू उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज की तरह ही भाइयों। जय हिंद, जय भारत।